बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे नाज़रीन, क्या हाल है आपकी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि मेरे प्यारे नाज़रीन आप जानते हैं, मौसम की चेंजिंग की वजह से मौसम सर्द है, जिसकी वजह से हर दूसरा तीसरा बंदा जो है वो बीमारी में मुब्तला है, फीवर में मुब्तला है। नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा आम हुआ है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी नज़ला ज़ुकाम का शर्तिया इलाज। इंशाल्लाह एक दफ़ा करने से आपका जितना भी पुराना नज़ला ज़ुकाम होगा ख़त्म हो जाएगा। मेरे प्यारे नाज़रीन, सबसे पहले जैसे कि मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है। सबसे पहले तो आप खट्टी मीठी चीज़ से परहेज़ करें, ठंडी चीज़ से परहेज़ करें। जब भी आप बाहर निकलें तो अपने सर को ढाँप के निकलें, चादर ओढ़ के निकलें। इसके साथ साथ प्यारे नाज़रीन, सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो जब भी आप पानी पिएं तो नीम गर्म करके पानी पिएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको कभी भी नज़ला ज़ुकाम खांसी नहीं होगा इंशाल्लाह। अगर आपको ज़ुकाम है या ज़ुकाम है या फ्लू है या बहुत ज़्यादा फीवर है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, काफ़ी मेडिसिन के बावजूद भी आप ठीक नहीं हो रहे, खांसी है बहुत ज़्यादा, तो आज इसके बारे में मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आई हूँ ये बहुत ही बेस्ट है। इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए इंशाल्लाह। एक दफ़ा के इस्तेमाल से इंशाल्लाह आप क्या जो भी मसला है, खांसी ज़ुकाम नज़ला या फीवर, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, आपने करना क्या है, आपने जब भी सोना है, सोने से पहले आपने 1 चम्मच देसी घी का लेना है। उसके साथ साथ आपने तीसरा हिस्सा हल्दी टीस्पून का लेना है। उसको देसी घी में अच्छे से ब्राउन करना है। उसके बाद 1 कप दूध डाल दें और उसके बाद फिर आप उसको पी जाएं। इससे आपका एक तो पुराना से पुराना जो ज़ुकाम होगा वो ठीक हो जाएगा। और इसके साथ साथ आपको बताते चलो, आपने शुआरे लेने हैं, उनको आपने तवे पे उनको 4 से 5 शुआरे लेने हैं। तवे पे आपने अच्छे से ब्राउन करने हैं और उसको खा लें। तो 2-3 दिन के अंदर इंशाल्लाह आपका जैसा भी ज़ुकाम है, पुराने से पुराने खांसी है, अब बुखार तक जो है वो भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इसको खुद भी ट्राई कीजिए और दूसरों तक भी शेयर कीजिए। जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर होंगी। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।